दोस्तों हम बात करने वाले हैं सीएससी वैली संगठन की। वैली संगठन वैली आवाज अभी जुड़े। मैंने आपसे अभी कुछ दिन पहले एक चर्चा की थी कि अगर हम लोग संगठित रहेंगे तो हमारी आवाज कहीं तक भी पहुंच सकती है और हम दब कर काम नहीं कर पाएंगे। ये बहुत ही जरूरी होता है किसी भी संस्था में काम करने के लिए, और इसके लिए भारत सरकार ने बहुत से रूल भी बना रखे हैं। तो आज हम उसी के बारे में बात करेंगे, क्योंकि मैं आपको कुछ बातें बताने वाला हूं आज। तो हम लोग अगर संगठित रहेंगे, अप्रॉक्स ऑल इंडिया की बात करें तो 3 लाख के अब सीएससी वैली हो चुके हैं, और अभी वो जो भी काम आता है सीएससी वैली में ठीक ठाक आता है, अच्छी बात है। बट ऐसा न हो कि हम लोग, क्योंकि अभी मैंने आयुष्मान का काम किया तो वहां पर 30 रुपए गवर्नमेंट चार्ज ने दिया। अब अगर आप 30 रुपए तो गवर्नमेंट चार्ज अगर आप ज्यादा लेते हैं तो वो गैर कानूनी है। सही सी बात, आपको 30 ही लेना चाहिए, उसमें कोई गलत काम नहीं है। लेकिन ये काम आने से पहले अपने दिनेश त्यागी सर को और जो भी सीएससी संगठन है उनको ये बात सोचनी चाहिए कि 30 रुपए में भला नहीं होता, क्योंकि 11 रुपए पोर्टल काट रहा है। इसके बाद आपका अप्रॉक्स कुछ खर्च आ जाता है, मान लो 2 से 3 रुपए खर्च आ गया, मतलब 15 रुपए आपका मान लो खर्च आ गया, आपको बच रहा है 15 रुपए। इसके बाद आप इतनी मेहनत करते हैं, वहां पर लोगों को जागरूक कर रहे हैं, ठीक है, और उनका इतना मेहनत कर रहे हैं, तो आपका कहीं ना कहीं दायित्व तो बनता है कि आपको अप्रॉक्स एक कैंडिडेट पर 30 रुपए या 40 रुपए बचना चाहिए। तो ये फीस ठीक है, लेकिन कम है कुछ ना कुछ। तो इसलिए अभी मैं बात सुन रहा हूँ कि जनगणना का काम मिलने वाला है सीएससी वैली को। आप सभी लोगों को पता होगा, मैंने भी वीडियो बनाए हैं और भी चैनल से वीडियो आपने देखे होंगे। सीएससी वैली को जनगणना का काम मिलने वाला है 2019 में। तो उसमें क्या होने वाला है कि अभी तक अगर जो भी जनगणना होती थी, 2011 में जनगणना हुई, तो वहां पर या प्राइमरी टीचर करते थे, या लेखपाल करता थे, आशा बहू करती थी, या एएनएम करती थी। ये सभी लोग सरकारी लोग जो है वो इसका काम करते थे। तो उसके लिए उनको अच्छा खासा पेमेंट मिलता था, बहुत ही बेहतरीन पेमेंट मिलता था। लेकिन अभी मैंने सुना कि सीएससी वैली को कुछ दिन पहले कहीं पर सर्वे हुआ था, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा। तो वहां पर क्या हुआ, सर्वे हुआ और वहां पर वेजेस के हिसाब पर सर्वे कराया गया। सपोज दैट मान लो आप कोई गांव का एक सर्वे कर रहे हैं, तो वहां पर एक घर को ऐड करने का जो सर्वे पूरा डेटा होता है ऑनलाइन, वहां पर बहुत ही कम वेजेस पर पैसा दिया गया, बहुत ही कम रुपए में। तो ऐसा ना हो कि जो आने वाला है काम, उसके लिए भी हम लोगों को कम पैसा दिया जाए। तो इसके लिए एक संगठन जरूरी है कि हम लोग अपनी आवाज पहुंचा सकें कि सर ऐसा नहीं, हम लोगों को इतने में काम नहीं बन रहा है, और हम लोगों का कुछ न वेजेस बढ़ाया जाए, या जो जैसे भी काम कराया जाए कुछ पैसे बढ़ाकर ये काम लाया जाए सीएससी के अंडर। तो उसी के लिए एक जो मैंने आपसे पहले चर्चा की थी एक वीडियो में, मैं उस वीडियो का लिंक आपको दिखाता हूँ। यह आप वीडियो देख सकते हो। प्रत्येक वैली देगा 5 लोगों को नौकरी और आर्थिक जनगणना 2019 का काम जो मिलने वाला है। इसमें मैंने कुछ चर्चा किया था संगठन पे, तो यहाँ पर बहुत से लोगों ने कमेंट किया, सही है, सीएससी हमेशा से यही करती आई है। आप बहुत यहाँ पे हैं अंगद कुमार जी और चंदन साहनी है, ऐसे सर आई एम एग्री, संगठन बनाना चाहिए। और वाईफाई टेक्निकल सपोर्ट है, यस, उन्होंने भी सहमति जताई। तो बहुत से कमेंट यहाँ पर आए, आप देख सकते हो। यहाँ पर ज्ञानेंद्र कुमार है, उन्होंने भी यस बोला है। और धमाका म्यूजिक है, हाँ सर बिल्कुल सही कहा आपने, यस मैं सहमत हूँ आपके इस राय से। तो बहुत लोगों ने अपनी राय यहाँ पर बताया कि हाँ एक संगठन बहुत ही जरूरी है, यस ऑल वैली संगठित होने चाहिए, अनिवार्य है, ये रॉकी स्टार ने बोला है। और शिवनाथ वर्मा ने भी यही बात बोली। मतलब बहुत सारे लोग मेरे पास कमेंट आया, तो मैंने इस वजह से वीडियो बनाया। तो उसी के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। संगठन बनाना, आप देखिए व्हाट्सएप पर संगठन बनाना एक इम्पॉर्टेंट, वहां पर लिमिटेशन है कि 200 अप्रॉक्स शायद 56 लोग ऐड हो सकते हैं एक ग्रुप में, तो वहां पर संगठन बनने की चांस नहीं होते। तो मैंने एक क्या किया है, फेसबुक पेज बना रखा है, और वहां पर उसका लिंक, जैसे आप मेरा ये वाला वीडियो देख रहे होंगे ना, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। डिस्क्रिप्शन में कैसे जाएंगे, जैसे वीडियो प्ले हो रहा है तो आप यहाँ आएंगे, मोर शो मोर पर क्लिक करेंगे तो आपको मिल जाएगा यहाँ पर माई फेसबुक पेज। इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करेंगे, अगर आप फेसबुक अकाउंट में अपना पहले से लॉगिन है तो आप डायरेक्टली इस पेज पर पहुंच जाएंगे। अगर लॉगिन नहीं तो पहले बोलेगा लॉगिन करें, और लॉगिन करने के बाद अब आप इस पेज पर पहुंचेंगे। जैसे आप इस पेज पर पहुंचते हैं तो आपको यहाँ पर एक बटन मिल जाता है, फॉलो बटन। इस बटन पर क्लिक करके आप इस संगठन से जुड़ सकते हैं। फॉलो बटन को यूज करके फॉलो करेंगे तो आप इस पेज से जुड़ जाएंगे। अपना ही पेज है, मैंने क्रिएट किया, हेल्प हिंदी नाम से पेज है दोस्तों फेसबुक पर। तो इसको फॉलो जरूर कर लें, क्योंकि हम लोग संगठित हो जाएंगे तो कहीं ना कहीं आगे बहुत ही इंपॉर्टेंट काम होने वाला है। तो और भी बहुत सारे काम आने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारे काम, जैसे अभी अगर हम बात करें आधार कार्ड का काम हम लोगों को छीन लिया गया, तो ये सारे काम अपनी आवाज ऊपर तक पहुंचाने के लिए एक संगठन जरूरी है। इसलिए आप इस पेज को जरूर फॉलो करें, इसका लिंक दिया है। और उसको मैंने एक
वेबसाइट भी बना रखी है जिसका नाम मैं यहाँ वेबसाइट दे दूंगा। यहाँ पर लिखा होगा माई वेबसाइट, उस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आप इस वाली वेबसाइट पर आ जाएंगे। अपनी वेबसाइट दोस्तों, इसको भी थोड़ा सपोर्ट कर दें हम लोगों से, और कुछ भी इसको नोटिफिकेशन है जो उसको ऑन कर लें। इस पर मैं लगातार आपसे बहुत सारी चीजें डालता रहता हूँ, जैसे आप देख सकते हैं हाउ टू क्लोज CSE ID, ठीक है, हाउ टू फाइंड IRCTC ID एंड पासवर्ड CSE वैली, मतलब बहुत सारे आर्टिकल लिखता रहता है, तो इसको भी आप एक बार जरूर विजिट कर लें। मेन मुद्दा था संगठन का, तो आप इस पेज से जुड़ जाएं, अपना संगठन बन के तैयार हो जाए, बेहतरीन सा जो भी अपना काम आता है उस पर हम लोग सब लोग चर्चा करके अगर उसमें कोई प्रॉब्लम्स होती हैं तो उसको हम आगे तक फॉरवर्ड कर सकते हैं। तो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना, और अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना रेड कलर के बटन पर क्लिक करके, और अपने हेल्प इन हिंदी फेसबुक पेज को फॉलो कर लो, अपना एक संगठन बना लें जिससे हम लोग बहुत ही आसानी से अपना काम कर सकें। अब मैं पुनः कहूंगा, वेली संगठन वेली आवाज, आप इससे जरूर जुड़ें, और अभी जुड़ें, क्योंकि मैं कुछ दिन बाद ये वीडियो यहाँ से डिसेबल कर दूंगा, हटा दूंगा। उसका रीजन आप सभी लोग जानते हैं। तो प्लीज अभी ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ जाएं, इसको ज्यादा से ज्यादा लोगों से शेयर कर दें, अपने जितने भी आपके फ्रेंड्स हो, दोस्त हो, जितने भी CSE चला रहे हैं उनको साथ शेयर कर दें इस वीडियो को, जिससे वो भी जुड़ सकें। और या तो अपने फेसबुक पेज का लिंक मेरे शेयर कर दें, जिससे जितने भी ग्रुप्स हैं वो सब लोग उससे ऐड हो जाएं और आसानी से उसको फॉलो कर सकें। ठीक है, तो प्लीज इस संगठन में आप जरूर जुड़ें, हिस्सेदार जरूर बने, और अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।